क्या आपको भी 15K के अंडर गेमिंग पीसी बिल्ड करना है जिसमें GTA वाई, फ्री फायर, वैलोरेंट और माइनक्राफ्ट जैसी गेमिंग करनी है, तो यार हाँ, AMD Ryzen 3320G का प्रोसेसर इसमें है, इनबिल्ट Radeon Vegas 8 का GPU और मदरबोर्ड है, ASRock का B450 और रैम है, GSKill की 3200 मेगाहर्ट्ज़ की 8 गीगाबाइट रैम और जेब्रोनिक की 256 गीगाबाइट एनवीएससी SSD और सर्कल का 40 साल का पावर सप्लाई और कैबिनेट फंटैक्ट की है। आप अपने पसंद की भी ले सकते हैं। ये है सभी कंपोनेंट्स की प्राइस का लिस्ट यार। थैंक यू फॉर वॉचिंग।